तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस कैसे हो? आई होप सब बड़े ही होंगे। तो गाइस हम आए हुए थे फील्ड पर घूमने के लिए। तो गाइस हमारे दोस्त को तो गर्मी लग रही थी, इसने जैकेट उतार के फेंक दी। तो गाइस हमें ग्राउंड पर तोमर वगैरह भी मिल गए थे, मन्नू वगैरह। तो गाइस ये उधमबाजी कर रहे हैं, जो कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। तो गाइस सूर्यास्त होने का टाइम आ चुका है, आप इधर देख सकते हो। चंदा भी निकल गया है, अभी 5 बज रहे हैं। 5 बजे चंदा भी निकल गया और सूरज भी नहीं डूबा, अभी देख लो। ये है कुदरत। हमारे दोस्त ने तो कंचे खेलना चालू कर दिए, कंचेबाज। तो गाइस यूपी की सभी बड़का की ओर से राम राम भाई सारा ने। तो गाइस आपको ये ब्लॉग कैसा लगा बताइए कमेंट बॉक्स में।